दया भाभी की 4 अलग आवाजें। दया भाभी की सबसे पहले एपिसोड की आवाज बिल्कुल अलग थी। हाँ, और नहीं तो क्या, जब देखो तब मेरे टप्पू के पीछे पड़े रहते। दया की बाद के एपिसोड की आवाज सुनिए जो कि सबसे ज्यादा पॉपुलर हुई। मैं आपको बताऊं, आप मेरे लिए कौन सा तोहफा लाए हैं? अच्छा चल बता। आपने मेरे लिए हीरे के झुमके लाए हैं। दया भाभी के आखिरी एपिसोड्स की आवाज में भी एक अलग ही चेंज था। टप्पू के पापा, आप प्लीज एक बार जरा इसे खाकर तो देखिए। कल के मुकाबले आज उपमा कुछ अलग बना है। ये बीच में साइकिल स्कूटर कहाँ से आ गया? उपमा तो मैं आपको दे रही हूँ जो आप खा नहीं रहे हैं। सुनिए दया भाभी की असली आवाज। चश्मा के पूरे परिवार की तरफ से बिग स्टार एंटरटेनमेंट को बहुत सारी शुभकामनाएं। ये 2nd ईयर है उनका 2011 का। तो इस बार लास्ट ईयर से भी बहुत ही अच्छा ये पूरा इवेंट रहा है, ऐसी शुभकामनाएं। और हमारे शो को अवार्ड दिया गया था और बहुत ही खुशी हुई थी। थैंक यू। अवार्ड्स लेना बहुत ही अच्छा लगता है। प्लीज़ आप हमें इतना ही पसंद करते रहिएगा।